एसिडिटी, खट्टी खट्टी डकारे, उल्टी या उल्टी के जैसा मन बने रहना, सर्दी, खांसी, जुकाम, खास तौर पर सूखी खांसी, गले में खराश का होना या फिर पेशाब में जलन, आंखों में जलन या शरीर में अतिरिक्त गर्मी का बने रहना। इसके अलावा हल्की फुल्की कब्ज की समस्या और पेट में अफारा, इन सभी समस्याओं से अगर आप भी परेशान हो चुके हैं तो बस ये एक छोटा सा काम करना है। अपनी रोजाना सुबह की चाय और शाम की चाय की जगह ये जो चाय मैं आपको बताने वाला हूँ उसे पीना प्रारंभ कर दीजिए। इसे बनाने के लिए आपको केवल 2 चीजों की आवश्यकता होगी। सबसे पहला है गर्म पानी और दूसरा मुलेठी, जिसे यष्टि मधु या फिर जेठी मध के नाम से भी आप जानते हैं। बस उसे गर्म पानी में डालकर अच्छे से उबाल लीजिए। यकीन मानिए, आपकी चाय से आपको जो जो दिक्कतें हो रही थी वो सारी दिक्कतें ये ठीक करती है। और हाँ, जाने से पहले मुझे ये जरूर बताइएगा कि मुलेठी गर्म होती है या ठंडी।